हेलो गाइस, तो आज हम सीखने वाले हैं थर्मास्टेट की टेस्टिंग। तो गाइस, आपको क्या करना है, अपने मीटर को बजर मोड पे सिलेक्ट कर लेना। मैंने कर रखा है जिसमें आवाज़ आती है। फिर आपको क्या करना है, इन दोनों पॉइंटों पे टच करना है। अगर कंटिन्यूटी आती है तो ये ओके है। और एक और तरीका है चेक करने का, प्रॉपर टेस्टिंग कहते हैं उसे। आपको गैस ले लेनी है एलपीजी और इसे ठंडा करना। अगर ये कट हो गया तो ये ओके है। ये कट हो चुका है गाइस, मैंने पिन लगा रखी है फिर भी बजर नहीं बज रहा। गाइस, अब इसे मैं गर्म करूँगा तो बजर बजने लगेगा। इसलिए हमारे फ्रिजों में ज़्यादा बर्फ़ जमती है जब ये कट नहीं होता, तो उस मैटर में ये ख़राब माना जाता है। तो गाइस, ये कट भी हो रहा है और ऑन भी हो रहा है, तो ये ओके है। और जो हमारा ख़राब